नमस्कार दोस्तों। आज हम बात कर रहे हैं डाबर हनीटस अडुल्सा के बारे में। डाबर हनीटस अडुल्सा 100 ml के पैक में आता है जिसका प्राइस है 90 रुपये। डाबर हनीटस अडुल्सा में अडुल्सा है, हनी है, मुलेठी है, तुलसी है, कंतकरी और हल्दी है, जो सूखी और गीली खांसी दोनों के लिए बहुत ही इफेक्टिव है। यहाँ आप देख सकते हैं कि ये 90 रुपये का आता है और इसमें अडुल्सा, सौंठ, बहेड़ा, कंतिकारी, पिपड़ी, मुलेठी, तुलसी, हल्दी, पिपली और बहेड़ा का मिश्रण है, जो बलगम वाली खांसी, गले में खराश, सर्दी जुकाम, छाती की जकड़न में बहुत ही आराम देता है। यहाँ इसकी डोज दी गई है कि आपको बच्चों में 1 चम्मच दिन में 3 से 4 बार देना है और बड़ों में 2 चम्मच दिन में 3 से 4 बार देना है। तो मैं आशा करता हूँ आप बताए तरीके से अगर डाबर हनीटस अडुल्सा का उपयोग करेंगे तो आपको सूखी और गीली खांसी में बहुत ही